ये आप लोगों का मछली दिख रहा होगा 3 भाग में। ये भाई लोग तीनों भाई का मछली है। अच्छा, कितना देर में मछली मार ली हो? हेलो फ्रेंड, कैसे हैं? उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे। एक और वीडियो में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो खास तौर पे जो कि नेचुरल वीडियो है। इस वीडियो में बताऊंगा नेचुरल चीज़, जो कि जैसा कि बैकग्राउंड में दिख रहे हैं, हरी भरी आपको बैकग्राउंड में दिखाई दे रहा होगा। और जैसा कि यहाँ पे एक पेड़ दिखाई दे रहा होगा, आप लोग का बैक कैमरा से दिखाता हूँ पेड़ का डिटेल में, आप लोग को बताता हूँ क्या है। तो दोस्तों, जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे ये पेड़ बिल्कुल हरी भरी था, ये पूरा सूख गया है। ये इस पे वज्रपात गिरने के कारण से ये पेड़ सूख गया है, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। ये आपको पूरा दिखा देता हूँ जूम करके। ये पूरा पेड़ सूख गया है और इसमें सूख गया है, और प्लस में इसमें पानी भरा हुआ था, इसके वजह से भी सूख गया है पेड़। जैसा कि ये देख सकते हैं, ये तालाब की जैसा है। यहाँ पे आप लोगों को दिखाऊंगा कि इसके अंदर से पानी भी जा रहा है, जो कि इसमें पानी भरा हुआ था, इसके वजह से भी सूख गया है पेड़। जैसा कि ये देख सकते हैं, ये तालाब की जैसा है। यहाँ पे आप लोगों को दिखाऊंगा कि इसके अंदर से पानी भी जा रहा है, जो कि घास से आप लोग दिखाई नहीं दे रहा होगा आप लोग। चलिए आप नज़दीक होकर दिखाता हूँ कि इसके अंदर से पानी जा रहा है। आप लोग का नेचुरल व्यू इस वीडियो में मिलेगा, नेचुरल तरह का। ये देखिए, एक छोटा सा पेड़ था, ये भी गिर गया है। ये देखो, मैं नज़दीक आ गया हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं, ये पानी जा रहा है अंदर से सामने। ये देखो यहाँ पे आप ये देख सकते हैं दोस्त, कितना अच्छा व्यू है यहाँ पे, जो कि पानी आ रहा है उधर से। और ये पानी का आवाज़ आप लोग का देखो कितना अच्छा लग रहा होगा। ये देखो, ये पानी जाने के कारण से ये गड्ढा हो गया ज़्यादा। आप लोग वीडियो में बने रहें, आप लोगों को और मिलेगा। ये देखिए, ये पानी की आवाज़ कितना अच्छा लग रहा है, सुरीला आवाज़। और बिल्कुल ये पानी बिल्कुल फ्रेश है। देख सकते हो व्यू कितना प्यारा लग रहा है। ये देखो, पानी जाने का यहाँ से सिस्टम था, इतना ऊंचाई पे, और ये इतने गड्ढे पे है। तो ये देख सकते हैं, इसके अंदर कैमरा को ये देख सकते हैं, यहाँ लगाएंगे तो उधर पार दिखेगा आपको। दोस्तों, इस नदी से मछली भी, जैसा कि इसमें मछली मराता है, और यहाँ पे जैसा कि देख सकते हैं, इन भाई लोग ने मछली मारा है। जैसा कि इसमें हंस रहे हैं इन लोगों ने। मछली थोड़ा दिखाना, देखो आप लोगों का बैक कैमरा। ये आप लोगों का मछली दिख रहा होगा 3 भाग में। ये भाई लोग तीनों भाई का मछली है। अच्छा, कितना देर में मछली मार ली हो? 1 घंटा। हाँ, शर्माओ नहीं, बोलो। पढ़ाई करते हो? हाँ, इन लोग पढ़ने जाते हैं? नहीं, अभी तो स्कूल जैसे बंद है ना। अच्छा, अभी स्कूल बंद है। अभी तो ये छोटा सा नदी से छोटा मछली इसमें पकड़ा गया है। यहाँ के देख सकते हैं कितना व्यू अच्छा लग रहा है। ये तीनों लोग मछली मार रहे थे, 1 घंटा से मार रहा था ना। ये जाल है, जाल में मछली कैसे ही? अच्छा, इसको धोएंगे। चलो, इस मछली के धोएंगे इन लोगों ने। और देखो, स्नान कर रहा है, नहा। ये देखो, हल्का पानी आ रहा है, बस ज़्यादा नहीं है, देख सकते हैं। ये छोटा सा नदी है। ये नदी बड़ा था, इसमें थोड़ा जंगल जैसा लग गया है, पेड़ पत्ता, इसके कारण से ये हो गया छोटी सा नदी। आप लोग का दूसरी जगह पे मैं आप लोग का लेके आ गया हूँ। जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं, ये चट्टाने आप लोग का दिख रहा होगा, छोटा बड़ा चट्टाने। और यहाँ पे देख सकते हैं, ये ब्लैक पत्थर है। ये पता नहीं क्यों ब्लैक पत्थर है, बाकी सारा आप लोग का पत्थर चेंज मिलेगा। जैसा कि देख सकते हैं, यहाँ पे उधर पीछे देख सकते हैं, ये मात्र यही ब्लैक पत्थर है, बाकी सब तो दूसरा पत्थर है। और ये पत्थर बिल्कुल बीच नदी के बीच में बिल्कुल पत्थर है ये। और यहाँ देख सकते हैं, ये पानी है, वही वाला नदी है जो आपने पीछे देखे वीडियो में, वही पानी है। बहुत दूर तक नदी है। ये नदी कम से कम ये झारखंड से बिहार तक चला जाता है ये नदी, और ये सारा पानी भी चला जाता है। कम से कम यहाँ से 60 से 70 किलोमीटर तक ये पानी जाती है यहाँ से दूर।
झारखंड से बिहार पानी चली जाती है। ये पानी थोड़ा थोड़ा, अगर बारिश ज़्यादा खूब होगा ये पानी ये पूरा फुल हो जाएगा सारा नदी। ये देख सकते हैं ये चट्टानें हैं। और आप लोग का कुछ दिखाऊंगा नहीं। ये छोटा सा वीडियो अच्छा लगा तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, रेड कलर बटन दबा के आप खत्म। बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया।